हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे इस चैनल पर। और दोस्तों, आज की इस वाली वीडियो में मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूं, मतलब अनबॉक्स करके और इसकी वायरिंग करने वाला हूं। ये है दोस्तों 6283 का सिंगल चैनल का किट। तो दोस्तों, इसकी आज मैं वायरिंग करने वाला हूं और आपको भी बताऊंगा कि इसकी वायरिंग कैसे की जाती है। और ये दोस्तों मैंने लोकल मार्केट से मात्र 40 रुपये में परचेज किया है। आप ऑनलाइन मत परचेज करना, काफ़ी वहाँ पर कॉस्टली मिलता है, आप ऑफलाइन ही परचेज कर लेना। तो चलिए इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। तो दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का ये किट है। 6283 का सिंगल चैनल का है ये। तो आपको ऑडियो इन कहाँ देना है? तो दोस्तों, ऑडियो इन यहाँ पर देना है। यहाँ पर एक आप रेजिस्टेंस देख सकते हो ये। तो इसके रेजिस्टेंस की ये टर्मिनल पर आपको देना है ऑक्स का, लेफ़्ट और राइट का। और ग्राउंड यहाँ पर आप देख सकते हो, बॉडी में आप कहीं भी दे सकते हो, ग्राउंड पूरे बॉडी में फैला होता है। और स्पीकर आउटपुट की बात है तो ये आप एक कैपेसिटर देख सकते हो, 470 यूएफ का कैपेसिटर है, 10 वोल्ट इसका। तो इसके नेगेटिव पर आप एक कनेक्ट करेंगे वायर, और ग्राउंड यहाँ पर आप कनेक्ट कर सकते हैं। और पावर सप्लाई की बात रही तो आप ट्रांसफार्मर से भी दे सकते हैं और बैटरी से भी दे सकते हैं। ट्रांसफार्मर से देने के लिए यहाँ पर आपको वायर कनेक्ट करना पड़ेगा 2, ठीक है। अगर आपके पास 0-12 का है, यहाँ पर कनेक्ट कर देंगे ट्रांसफार्मर। अगर आपके पास 12-0-12 का है तो 0 और 12 उसमें से लेके यहाँ पर कनेक्ट कर देंगे और एक 12 का हटा देंगे। और यहाँ पर आप इसमें 1 एम्पियर से लेकर 2 एम्पियर तक का ट्रांसफार्मर इस्तेमाल कर सकते हो, उसके नीचे का भी इस्तेमाल हो जाएगा। और यहाँ पर आप बैटरी से भी पावर दे सकते हो, यहाँ पर ये प्लस और माइनस इस कैपेसिटर पर दे सकते हो। तो चलिए इसकी फटाफट से वायरिंग करके और टेस्टिंग भी देख लेते हैं। तो दोस्तों, ये सर्किट डायग्राम है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, इससे आपकी काफ़ी मदद होगी। दोस्तों, ये मेरे पास दोस्तों, मैं इससे पावर सप्लाई देने वाला हूं। ये आप देख सकते हो, ये मेरा 12 वोल्ट का सप्लाई है। जैसे कि आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर 5 वोल्ट, 9 वोल्ट और 12 वोल्ट निकलता है। तो यहीं से मैं पावर सप्लाई देने वाला हूँ। वायर को कनेक्ट कर लेता हूँ। दोस्तों, अब मैं इसको पावर सप्लाई दे देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं
beside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. We have the world in our sight, and I know together we'll be alright. Can you see forever we will go? तो दोस्तों आप देख सकते हो जैसे ही मैंने वायर लगाया है पॉजिटिव तो यहाँ पर स्पीकर से आवाज़ आने लगा है। और यहाँ पर आप देख सकते हो और मैं यहाँ पर टच करके दिखा रहा हूँ, यहाँ पर स्पीकर में आवाज़ आ रहा है, आप देख सकते हो जैसे कि। दोस्तों चलिए अब इसकी टेस्टिंग कर लेते हैं। और आप देख सकते हो वैसा ही सेटअप है जैसा कि मैंने वायरिंग किया था, और यहाँ पर कुछ भी गड़बड़ नहीं है और ये वीडियो बिल्कुल भी फेक नहीं है। आप इसकी वायरिंग इस प्रकार से कर सकते हो। तो यहाँ पर मेरे पास एक मोबाइल है, तो चलिए इसमें कोई NCS का सॉन्ग प्ले कर लेते हैं। और यहाँ पर मैं पावर सप्लाई दे देता हूँ और आप देख सकते हो यहाँ पर स्पीकर से आवाज़ आ रहा है। तो चलिए इसका ऑक्स जो है केबल उसको मोबाइल में कनेक्ट कर देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा ये स्पीकर बज रहा है, देख सकते हो। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप मेरे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन दबाइए और प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए मेरे वीडियोस को। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।